हेलो दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी का 14वां आरआरबी जिसका लेवल 5 रिजल्ट आ गया है। लेकिन यहाँ नन टाइपिंग टेस्ट का केवल जो नन टाइपिंग टेस्ट वाले पोस्ट थे उसका आया है। टाइपिंग का थोड़ा सा पोस्ट था, उसका रिजल्ट नहीं आया है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए कट ऑफ आ गया है। और कम्युनिटी बाई कैंडिडेट का पीडीएफ थोड़ा बना के थोड़ा आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि क्या है डिटेल। आरआरबी आपको सामने दिखेगा, तिरुवनंतपुरम या त्रिवेंद्रम कह सकते हैं। यहाँ पे कट ऑफ मार्क दिया हुआ है और यहाँ पे आपका शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट दिए हुए हैं। 266 कैंडिडेट सेलेक्टेड है और यहाँ पे कट ऑफ में देखेंगे, सब कुछ एक साथ पीडीएफ में देख लेंगे। तो 266 कैंडिडेटों को शुभकामनाएं और बधाई। और बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे हैं, कह रहे थे कि ईडब्ल्यूएस नहीं सेलेक्ट किए जिसके कारण से सिलेक्शन नहीं हुआ। तो ये फैक्ट था, उस समय वैकेंसी आई थी, बहुत लोगों का इशू था, लेकिन बाद में मॉडिफिकेशन के लिए लिंक दिया था, लेकिन शायद उन्होंने अपना मेल आईडी या एसएमएस नहीं पढ़ा होगा जिसके कारण से अपडेट नहीं कर पाए होंगे। चलिए डिटेल में चलते हैं। पीडीएफ में आपको पीडीएफ में जल्दी से आपको दिखा पाए कि एग्जैक्ट डाटा क्या है यहाँ का। तो याद देखिए, पीडीएफ में लेवल 5 के बाद 6 में जो आया है वो केवल कैटेगरी नंबर 3 और 6 का कट ऑफ आया है, 5 नंबर का नहीं आया है। हालांकि 5 नंबर में 26 पोस्ट टोटल था। इसका कट ऑफ अभी नहीं डिक्लेयर हुआ 24/11 के रिजल्ट में, केवल गुड गार्ड्स और इसका हुआ। तो गुड गार्ड्स का कट ऑफ 80 गया है यूआर का। जो हम कहें, कुछ लोग कहेंगे कि कितना पहले गया था, उससे हिसाब से देखेंगे तो ठीक ठाक है, ज़्यादा नहीं बढ़ा है। यहाँ पे देखेंगे टाइपिंग टेस्ट का कट ऑफ यहाँ पे 76.64 गया था, यहाँ से 80 गया है। तो आपको लगेगा 4 से तो कम ही बढ़ा है। यहाँ पे 58.49 गया था, यहाँ से 60 हो गया है। तो ये भी ठीक ठाक नहीं बढ़ा, आपका 1.5 नंबर के आसपास बढ़ा है गुड गार्ड्स में। यहाँ पे 65.62 था, 22 था, यहाँ से 67 हुआ है, 2 नंबर के आसपास। यहाँ पे 76 से यहाँ पे देखेंगे तो 74.82 है। अब ये नन टाइपिंग टेस्ट वाला है, तो ये टाइपिंग वाला से कंपेरिजन में कम ही आया है, हो सकता है ऐसा ओबीसी का। और 66 से 68 गया है आपका ईडब्ल्यूएस का, तो बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है। तो एक तो ओबीसी में आपको कम भी दिख रहा है, हो सकता है एक बार डाटा वेरीफाई करना पड़े कि ये 74 ही है या नहीं है। उसके बाद आपका दूसरा पोस्ट इसी में था, जो कॉमर्शियल सीनियर कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क नॉन टाइपिंग का ही कैटेगरी नंबर 6 था। जहाँ पे आप देखेंगे तो 76 से आपका 81.35 हुआ है, यानी थोड़ा से 4 नंबर प्लस, यानी 5 नंबर के आसपास कर सकते हैं। यहाँ पे अगर 61-58 से तो 3 नंबर, यहाँ 65 से 65 ही रहा है, लेकिन पॉइंट में 0.3 बढ़ा है। यहाँ पे 76 से 75 वही, यहाँ भी कम दिख रहा है। और 66 से यहाँ पे दिखेगा आपको 70.93, ये 4 नंबर के आसपास यही कट ऑफ बढ़ा है। यानी यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कैंडिडेट थे वो करीब करीब टाइपिंग टेस्ट से थोड़ा ही ऊपर है, यानी इतने के बीच में 8 गुना कैंडिडेट थे, इतना आप अनुमान लगा सकते हैं। यानी यूआर में कहें तो 8 गुना अगर यूआर के कैंडिडेट हैं तो 76.64 से 80 के बीच में डेंसिटी है सारा कैंडिडेट का, मैक्सिमम का। उसी तरह सभी कम्युनिटी का है। अब यहाँ पे एक और अपडेट है कि इसी पैनल में क्या हुआ, और यहाँ पे मैं अपना कट ऑफ बता दूँ कि ये सब कट ऑफ सारे फेल हुए हैं। ईडब्ल्यूएस का तो पता था कि 70 से ऊपर जाएगा, 70 से ऊपर गया, ओबीसी का सही गया, और ए वाला 7 था, तो यहाँ पे करीब करीब 5 नंबर के आसपास या 5 से थोड़ा कम ही गया है। तो इधर वाले 3 का कट ऑफ मेरा एक्सपेक्टेड से बहुत कम गया है, एकदम बिल्कुल कम। और ये वाला कट ऑफ लगभग वही है, हालांकि नन टाइपिंग टेस्ट वाला है, टाइपिंग वाला भी रिजल्ट आया नहीं है। उसके बाद यहाँ पे अगर देखेंगे तो कुछ लोगों का त्रिवेंद्रम में था, मैं अपडेट करके डाल दिया हूँ कि सीबीटी 1 का भी डिटेल डाल दीजिए। तो सीबीटी 1 वाला भी डिटेल मैंने वहाँ उठा लिया था कि कितने कैंडिडेट सीबीटी 1 में क्वालिफाई किए थे पहले, और फिर रिवाइज रिजल्ट 30/3 को आया था, और उसके बाद रिवाइज रिजल्ट और पहले का रिजल्ट का दोनों का कट ऑफ लेवल वाइज, पहले कॉमन कट ऑफ आया था, उसके बाद लेवल वाइज कट ऑफ आया था। तो सब कट ऑफ हमने यहाँ पे अपडेट कर दिया है इसी पीडीएफ में, और www.railwaylife.lp.pe पे अपडेट भी कर दिया है। तो उम्मीद है बाकी आरआरबी का भी आ जाए। और 2 अपडेट और है छोटे छोटे, वो दोनों अपडेट आपको यहीं पे दे दूँ थोड़ा। कि एक अपडेट है कि आपका आरआरबी बंगलौर से जो लेवल 5 की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन था वो हट गया है, लेकिन वो मैंने वेरीफाई नहीं किया है, तो एक बार वेबसाइट पे जाके देखिएगा कि बंगलौर में क्या हुआ है। एक सिकंदराबाद में नोटिस आया है जिससे जो कैंडिडेट ऑलरेडी क्वालिफाई थे उनको नहीं क्वालिफाई करने का है, और वहाँ से एक पैनल भी जारी हुआ है लेवल 6 का। ये अपडेट है अभी का।
थैंक यू, धन्यवाद।